देखें नईम, जिस तरह से बीते दिनों विधानसभा सत्र के दौरान बिहार के मुख्य नीतीश कुमार और पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी की बात किसी बात को लेकर कहा सुनी हुई, तो दोनों में बहुत बड़ा मामला तुल पकड़, इसको लेकर पूरे बिहार में सियासत तेज हो गई थी। तो वहीं आज जदयू के प्रदेश प्रवक्ता हिमराज राम ने क्या कुछ कहा है जीतन मांझी को लेकर, आइए सुन। बाबा साहब डॉक्टर अम्बेडकर, बाबू जगजीवन राम, श्री रामनाथ कोविंद जी, द्रौपदी मुर्मू जी और प्रबुद्ध पुरुष बाबा दशरथ मांझी जी के अपमान करने वालों के साथ जो राजनीतिक रूप से खड़ा होगा वो अनुसूचित जातियों का, जनजातियों का घोर विरोधी होगा, ऐसा हमारा मानना है। और अनुसूचित जाति और जनजाति के लोग उसे कभी माफ नहीं करेंगे। जब आप केंद्रीय मंत्री श्री अमित शाह जी से मिलने गए थे, आज उनके गोद में खेल रहे हैं। आज जो भारतीय जनता पार्टी स्क्रिप्ट लिखती है उस स्क्रिप्ट पर आपका बयान आता है, लेकिन आपने कभी जिस समाज में पैदा हुए, जिस जाति में पैदा हुए, उन जातियों के दुख दर्द को कभी आपने सार्वजनिक करने का काम नहीं किया, उस पर कभी बोलने का काम नहीं किया। आपको सिर्फ और सिर्फ अपने और अपने परिवार के लोगों की सुरक्षा, उसको बड़े बड़े पद दिलाने की बात, इसके अलावा आपने कुछ सोचा ही नहीं। इसलिए माना जाएगा मांझी जी, आप राजनीति में लंबे समय रहकर सिर्फ अपना और अपने सगे संबंधियों का तरक्की और विकास किया, उस समाज के लोगों का कोई तरक्की और विकास की बात आपने नहीं सोची। इसलिए आज उस समाज के आप हितैषी नहीं, आप उस समाज के सबसे बड़े दुश्मन हैं। और भारतीय जनता पार्टी जो आए दिन आप देख रहे हैं कि जो संविधान बदलने की बात कर रही है, संविधान के नियमों में छेड़छाड़ करने की बात कही, आप उनके साथ गोद में जाके खड़े हो गए। तो हम में मानते हैं कि जो संविधान बचाने वाला, जो संविधान में प्रदत्त नियमों को लागू कर, जो इस देश की जनता को, इस देश के अनुसूचित जाति और जनजातियों को हक दिलाने का काम करती है, हम उसे अपना हितैषी मानते हैं। और जो इस संविधान में जो नियम हमारे लिए बनाए गए, हमारे तरक्की के लिए, हमारी उन्नति के लिए, वैसे नियम की बात भारतीय संविधान में की गई है। और जो इस संविधान को बदलने की बात करता है वो मेरा सबसे बड़ा दुश्मन होगा, और वो उस दुश्मन की गोद में हम जाके बैठे हैं। इसलिए हम ये मानते हैं कि आप अनुसूचित जाति और जनजातियों के सबसे बड़ा दुश्मन